हेलो फ्रेंड्स। तो आज है संडे और आज सुबह हम गए थे मार्केट। तो ये देखिए मैंने कितनी सारी सब्जियां लाई हैं। ये है सरसों का साग, ये है धनिया, पुदीना, और वो भी ये देसी पुदीना है पूरा छोटा छोटा। और ये देखिए ये मुझे क्या मिला, वाटर चेस्टनट, सिंघाड़ा जो हम बोलते हैं। फिर ये है कच्ची हल्दी। कभी भी विंटर सीज़न में कच्ची हल्दी वगैरह सूप्स में डालने से हेल्थ अच्छा रहता है, इन्फ्लेमेशन दूर रहता है। कच्ची हल्दी। और मैंने लाया बीन्स और बहुत सारी चीज़ें लाई हैं जो मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए नवल गोल बोलते हैं हम इसको लोकल लैंग्वेज में। इसके पत्ते को भी हम बनाते हैं। और ये है देसी बीन्स, मोटी दिख रही हैं लेकिन बहुत सॉफ्ट रहती है। ये है पोई का साग, पोई भाजी भी बोलते हैं इसको, और ये पोक चॉय जैसे लग रही है। और ये है स्प्रिंग अनियंस। फिर उसके बाद मैंने लाया था करमता का साग। और ये विंटर सीज़न है तो बहुत सारे साग मिलते हैं। और ये भरता का बैंगन, और देखिए कितनी तीखी वाली मिर्ची पूरी ब्लैक ब्लैक। और ये है मेथी का साग। तो मैंने इतनी सारी सब्जियां लाई। और ये है अरबी, और ये रॉ पपाया एंड देसी बनाना। और ये सारी सब्जियां मैंने लाई सुबह मार्केट से। ये सबको फिर अच्छे से धो के मैंने रख दिया फ्रिज में। और फिर मैंने बनाया था रेनबो सैलड विथ अनियंस